हाँ फ्रेंड्स, अगर आपको भी कोई नया नंबर से कॉल करके बार बार परेशान कर रहा है तो फ्रेंड्स आपको इसके बारे में जानना है, इसका रियल नाम क्या है। तो फ्रेंड्स आज के टाइम में ट्रू कॉलर का उपयोग हर कोई करता है, जिसके कारण उसका रियल नाम नहीं पता चल पाता है। तो फ्रेंड्स आप अगर उसका रियल नाम जानना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा, फ़ोनपे, गूगल पे या फिर अमेजोन पे का ऑप्शन होता है, एप्लीकेशन होता है जिसपे आप ऑनलाइन पेमेंट सिस्टम होता है। तो वहाँ पर आपको क्या करना होगा, उसका फ़ोन नंबर पेमेंट का ऑप्शन होता है, तो वहाँ पर आपको उसका फ़ोन नंबर डालना है और वहाँ पर उसका नाम शो करेगा। तो फ्रेंड्स आप इस तरह से उसका रियल नाम जान सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, अगर अच्छा नहीं लगा तो डिसलाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय।